बहुत समय पहले की बात है। एक बहुत ही पुराना भूकंप प्रभावित गांव हुआ करता था, जहां की कोई भी इंसान नहीं रहा करते थे। वहीं इन मनुष्यों द्वारा परित्यक्त इस भूकंप प्रभावित गांव में चूहों की एक बस्ती रहती थी। गांव के पास ही एक सरोवर था, जिसका उपयोग हाथियों के झुंड द्वारा किया जाता था। हाथियों को झील तक जाने के लिए गांव पार करना पड़ता था। ये इन लोगों का दैनिक कार्य हुआ करता था। एक दिन की बात है, जब वो हाथी का झुंड वहां से गुजर रहा था, तब उन्होंने अनजाने में ढेर सारे चूहों को रौंद डाला। इस बात पर चूहों के बीच में खलबली मच गई। चूहों के नेता ने हाथियों से मुलाकात की और उनसे झील के लिए एक अलग रास्ता लेने का अनुरोध किया। साथ में उसने उनसे वादा भी किया कि उनकी जरूरत के समय उनका पक्ष वापस किया जाएगा। इस बात पर उस समय हाथी हंसे। उन्होंने आपस में बात करी कि इतने छोटे चूहे इन बड़े हाथियों की किसी भी तरह से मदद कैसे कर सकते थे। लेकिन फिर भी उन्होंने अपना वादा निभाया और वे एक अलग रास्ता अपनाने पर सहमत हुए। ऐसे कुछ दिन बीत गए। अब एक नई घटना सामने आई। कुछ ही समय बाद चूहों ने सुना कि शिकारियों ने हाथियों के झुंड को पकड़ लिया है और उन्हें जाल में बांध दिया गया है। ऐसा सुनते हैं वे तुरंत हाथियों को बचाने के लिए दौड़ पड़े। उन्होंने अपने तीखे दांतों से जालों और रस्सियों को कुतर डाला। हाथियों के नेता ने बार बार चूहों को उनकी मदद के लिए धन्यवाद दिया। अब उन्हें समझ आ चुका था कि किसी के आकार पर हंसना नहीं चाहिए। भगवान ने सभी को किसी न किसी कला से नवाजा है। सीख।